आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान साथियों को मेरा राम राम। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। मुकेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। हमने तो आपका कई बार स्वागत हम कर चुके हैं, लेकिन आज हमारा स्वागत करने का आपको मौका मिला कि आज हम आपके फार्म पे आए और बहुत ही अच्छी, और हम अपना अच्छा नसीब मान रहे हैं कि आज हम आए यहाँ। तो जैसा कि आपने हमारी वीडियो देखी, हमारा चैनल सर्च किया, उसके बाद फिर आप इस काम की तरफ बढ़े, तो आज इस काम को चालू करके आपको कैसा महसूस हो रहा है, बताओ। सबसे पहले तो त्यागी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इस फॉर्म में, और काफ़ी आपके सहयोग से ही हम यहाँ तक बढ़े हैं। धन्यवाद जी, धन्यवाद। आपके ही मार्गदर्शन से हमने ये सब कुछ किया जी, और ये आगे भी आपका मार्गदर्शन चाहेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, वो तो मैं आपके साथ हूँ। और ये है कि हमें बहुत अच्छा लग रहा। अच्छा, आप मतलब खुश हो आप ये करके, ये शुरू करके? बहुत खुश है, मतलब किसी तरह का हमें नुकसान नहीं नजर आ रहा। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि एक अच्छा काम है और एक ग्रोथ के लिए ही है। लगता है कि ग्रोथ होगी। और मेन चीज क्या है, देखो, जो आज जिंदगी की भाग दौड़ है जी, उस भाग दौड़ में कोई नौकरी कर रहा है तो टारगेट है, बॉस ने कहा ये टारगेट है, उन्होंने कहा ये है वो है, तो वो इतनी बड़ी टेंशन नहीं है, इतनी बड़ी टेंशन नहीं है। दूसरे प्रकृति के करीब हो। इसमें सबसे बड़ी बात है कि अगर हम किसी भी कंपनी या किसी भी अदरवाइज किसी दूसरे फर्म के साथ में काम करें तो हमें टारगेट मिलता है और हम टारगेट को अचीव करने के लिए बहुत रात दिन मेहनत करते हैं। बट इसमें अगर हम इतनी मेहनत करते हैं और अपना इसका टारगेट भी बना लेते हैं तो केवल और केवल अपने लिए होगा, अपने लिए है, वो किसी के लिए नहीं। उसे अचीव करने में बहुत मजा आएगा। बिल्कुल बिल्कुल, उसमें आप लोगों का सहयोग रहेगा और उम्मीद करते हैं कि आपका सहयोग रहे। सहयोग तो ये है कि जब आदमी अपने टारगेट की तरफ बढ़ता है, बिल्कुल, तो मैं तो एक इंसान हूँ, ऊपर वाला भगवान भी जो है वो साथ हो जाता है। बिल्कुल। और किसी ने कहा है कि मेहनत इतनी कर कि कामयाबी शोर मचा दे। तो अगर मेहनत करोगे तो कामयाबी तो शोर मचाएगी। तो आप अब जैसे कि ये तो बेसिक बातें हैं हमारी प्यार मोहब्बत वाली जी। अब बात करते हैं बिजनेस की। हाँ। बिजनेस से मतलब कि आप बिल्कुल नए आए हो इसमें, बिल्कुल फ्रेश एकदम। बिल्कुल। तो आपने ये सोचा और फिर ये स्टार्ट कर दिया, तो उसके लिए आपने कितना बजट बनाया और कितने पैसे आपने इसमें लगाए हैं अब तक? दरअसल में क्या है कि हमारा बजट तो हम सोच रहे थे 10 से 15 लाख रुपए का बजट रहेगा जी। अभी तक हम पूरा 15 लाख रुपए इन्वेस्ट कर चुके हैं जी, और इसके बाद लगभग 10 लाख रुपए और इन्वेस्ट करने की अभी सोच रहे हैं और करेंगे ही। क्योंकि कारण क्या है कि आपने बहुत बड़ा एरिया कवर किया है। दूसरे तो बाउंड्री बहुत बड़ी है, बाउंड्री वॉल है। दूसरे थोड़ा सा प्रोजेक्ट भी थोड़ा सा ठीक सा ही बड़ा करके चले। बिल्कुल, ये नहीं कि 5, 7, 10 सूर्य से चलते तो कोई दिक्कत नहीं थी जी। अभी 26 ये सूर्य है हमारे पास। अच्छा, 26 मादा अब आपके पास हैं? 26 मादा है हमारे पास जी। और इनमें से लगभग 7-8 जो हो चुके हैं, डिलीवरी हो चुकी है, बाकी के रह रही है। और अभी इनके लिए जो इनके घर वगैरह बनाने हैं उन पे खर्च होगा। दूसरे ये बच्चे बड़े हो जाएंगे फिर उनके लिए खर्च होगा। तो जाहिर सी बात है लगभग 10 लाख रुपए के आसपास का और इन्वेस्ट होगा, जिसमें इसका फीड वगैरह और इसका ये सब कुछ रहेगा जी। तो मतलब जैसे कि अब आपने ये 26 मादाओं से शुरू कर दिया है जी, तो अब तो आपको मादा और खरीदने की जरूरत है नहीं? वैसे फिलहाल नहीं महसूस कर रहे। नहीं महसूस नहीं करना ही नहीं पड़ेगा। दरअसल में सर ये है कि बजट हमारा 15 लाख रुपए का था। हाँ। और ये और बजट हो गया। नहीं, ओवर बजट नहीं। हाँ। ये तो और भी ज्यादा ओवर होएगा अगर ये जनरेशन बढ़ेगी तो इनके लिए रहने के लिए घर बनेंगे। बिल्कुल, घर बनेंगे तो सब कुछ बढ़ेगा, सब कुछ। लेकिन एक स्थिति आने के बाद में ये है कि आपको इससे बेनिफिट होने लगेगा। तो मतलब पेशेंस, धैर्य सबसे जरूरी है। धैर्य, इस काम में धैर्य रखना बड़ा जरूरी है। और अगर धैर्य रखेंगे तो अपनी मंजिल पर कहीं ना कहीं पहुंच जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। तो अब बात आती है कि आपने रवि जॉन फार्मिंग लीडर से ये सब सीख ली, उसे सर्च किया, हर कुछ हुआ, तो क्या रवि जॉन फार्मिंग लीडर के साथ रहकर आप अपने आप को कितना खुश महसूस कर रहे हैं? बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं रवि जॉन फार्मिंग का, और उन्हीं के मार्गदर्शन से हम यहाँ पहुँचे हैं और उन्हीं का ये समझ लो कि हमारे गाइडेंस पूरी तरह से वही है। हमने और किसी से कोई सलाह नहीं ली, केवल रवि जॉन फार्मिंग की वजह से आज हम फार्म बना के बैठे हैं
और उम्मीद करते हैं कि इसका जो जो हमारी मंजिल है तो कम से कम रवि जॉन फार्मिंग से यही उम्मीद रहेगी कि हम कम से कम वहाँ तक लेके जाएं। तो ये आपका बड़प्पन है कि आप फार्मिंग लीडर को या रवि जॉन फार्मिंग लीडर को ये जो है बड़प्पन दे रहे हैं कि ये हमारे मार्गदर्शन में हुआ। जी। मैं भी भगवान से यही प्रार्थना करता हूं कि कहीं ना कहीं तुम्हारी उम्मीद से भी परे और मेरी उम्मीद से परे ये हमारा फार्म ग्रोथ करे। और मैं अपने सब्सक्राइबर और अपने व्यूवर भाइयों से और अपने जितने भी फार्मर हैं उनसे यही कहूंगा कि मुकेश जी के फार्म को अपना आशीर्वाद बना के रखें। अगर कभी वो पूजा करें या भगवान का नाम लें तो कहीं ना कहीं इस फार्म के लिए भी कुछ दुआएं ऊपर वाले से मांगें। तो आप अब जो है किसान भाइयों के लिए पिग फार्मिंग के बारे में क्या कहना चाहेंगे? यही कहना चाहेंगे कि पिग फार्मिंग एक बहुत अच्छा बिजनेस है और एक बहुत ग्रोथेबल है। इसमें आदमी ये है कि थोड़ा बजट का काम है और थोड़ा बहुत पैशन जरूर चाहिए। पैशन बजट तो चलो कम भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा चाहिए पैसेंस। पैसेंस बहुत बड़ा, इसमें सबसे ज्यादा काम पैसेंस का है। पैसेंस का जब तक आदमी का धैर्य बने रहेगा वो किसी भी मंजिल पे पहुंचने की उसकी हिम्मत बनी रहती है। अगर इसमें इस फार्मिंग में अगर बीच में कहीं ना कहीं उसका बजट डगमगा गया तो अपना धैर्य हो जाएगा। देखो, बजट डगमगाना या परेशानी आना ये तो मामूली चीज है। और मामूली भी कैसी हैं कि जैसे चाय पी रहे हैं जी, और चाय के ऊपर मलाई आ गई तो रोने थोड़ी लगेंगे। हाँ, फूंक मारेंगे और पीना शुरू करेंगे। हाँ, तो ये परेशानी जो है चाय पे मलाई आने के जैसी है, फूंक मारो और आ गए। लेकिन ये परेशानी आती क्यों है? इनका कारण है कि भगवान ये देखना चाहता है, गॉड, कि जिसे मैं कुछ देना चाहता हूं क्या वो लेने लायक है। तो वो कहीं ना कहीं हमारा इंटरव्यू लेता है और उन परीक्षा की वजह से थोड़ी बहुत परेशानी आती हैं और वो परेशानियां ऊपर वाले के दी हुई हैं। अगर परेशानी नहीं आएंगे तो हम कुछ सीखेंगे नहीं। तो उन परेशानियों से नहीं घबराना चाहिए। परेशानियां ही आदमी की एक उम्मीद को मजबूत करती है, एक्सपीरियंस को मजबूत करती है। और जब तक ये परेशानी नहीं आओगी तो वो एक्सपीरियंस नहीं हो पाएगा। उसको कुछ भी करा मिलेगा तो आदमी कुछ नहीं कर पाता। हाँ, फिर कुछ नहीं कर पाता। जब फिर उसे कोई हासिल ही नहीं होती, कोई जानकारी या कोई परेशानी क्या होगा। किसी भी मंजिल में अगर उसका सफर बहुत हार्ड ना हो तो मंजिल नहीं होती। बिल्कुल, वो सफर ही नहीं है। तो अब जैसे सफर की बात आई, तो जैसे अब तक का सफर है, आपने सब कुछ इससे जो भी कुछ सीखा है, तो उस एक्सपीरियंस के आधार पर आप जो है किसान भाइयों से या जो पिग फार्म करना चाहते हैं उनसे क्या कहना चाहेंगे? अभी तो यही है कि भाई भी देखो, हमारे पास सीखने के लिए ही है, हमारे पास हम अभी सीख ही रहे हैं और हमारे पास इतना बड़ा कोई एक्सपीरियंस नहीं है। हम तो केवल यही कहेंगे कि ये अच्छा काम है और अपने सीनियर्स की सलाह से ही ये बढ़ सकता है। अदरवाइज कोई भी ये चाहेगा कि मैं अकेला इसको कुछ कर लूँ, क्योंकि इसमें वैक्सीन्स वगैरह और बच्चों की बीमारियां, मादा की बीमारियां, तो वो सब अपने सीनियर से या अपने जिससे भी उनका वो लगा हुआ है वो सही। हाँ, या आप अपने जो आसपास के फार्म है, मेजोरिटी वाला काम है। बिल्कुल भाई, हम एक दूसरे से सलाह लेके चलें। सलाह लेके ही चल सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और नया आदमी केवल और केवल सलाह पे डिपेंड है, अदरवाइज तो नहीं कुछ भी कर सकता जी। और दूसरे है कि हाँ, अच्छा काम है, बहुत अच्छा काम है, हमें अभी तक बहुत अच्छा काम लग रहा है, इसमें कहीं कोई बुराई की जगह नहीं है फिलहाल। तो भाई जी, आपको ये किसान भाइयों को जानकारी देने और रवि जॉन फार्मिंग लीडर का इतना मान बढ़ाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और तहे दिल से रवि जॉन फार्मिंग का और चैनल का बहुत दिल से धन्यवाद करते हैं। थैंक यू और थैंक यू। बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे फार्म पे आने के लिए। थैंक यू जी। हमें इस फार्म में जो भी परेशानी या अच्छाइयाँ प्राप्त हुई है वो आपसे और अमन भाई के उससे और हमारे नीरज भाई जी है जी, उनके सहयोग से हमें फार्म में अब तक कोई दिक्कत नहीं आई, आगे आएगी भी नहीं। हम क्या, जब आदमी अपने कदम उठा लेता है मजबूती से, हम क्या, वो सारी दुनिया, सारी कायनात, भगवान सब साथ हो जाते हैं आदमी के। लेकिन विश्वास होता है। बिल्कुल बिल्कुल। और इसका हमें आपसे सहयोग मिला, विश्वास मिला और अच्छा, अब तक तो अच्छा रिजल्ट है। नहीं नहीं, अच्छा ही रहेगा अगर आप अपने काम पे पूरी तरह खड़े रहेंगे। मैंने एक ही बात कही, अगर अपने काम को आप जो है दीवानगी से करेंगे, पागलपन से, तो कोई दिक्कत नहीं आने की और उसमें आगे बढ़ते जाएंगे। अगर कोई बात आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं।
और इस फार्म को अपना आशीर्वाद दें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।